हाँ भाई दोस्तों, क्या हाल चाल है। हाँ तो भाई हम कहाँ जा रहे हैं आज, भाई बता दो। आज हम जा रहे हैं स्प्लेंडर को बेचने के लिए। स्प्लेंडर पे नहीं जा रही है। अरे भाई स्प्लेंडर को बेचने जा रहे हैं हम, उसके बदले में कुछ और लेके आना है। रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं ब्रो। भाई जल्द से जल्द बढ़ते एक्साइटमेंट बढ़ाने के लिए। अच्छा तो आज हम जा रहे थे, वो गए थोड़ा सरप्राइज है आपके लिए, ठीक है। अब देखेंगे आ जाएगा कहाँ रुकती है गाड़ी। अभी तो आपसे थोड़ा बड़ा करेंगे। सरोज नगर पहुंच चुके हैं अभी। हमें जाना है फिलहाल बीका जी। बीका जी हमारे टेस्ट। अब आप सोचो हम क्या लेके जा रहे हैं। ठीक है, सोच के बताओ, कमेंट कर। देखते गाड़ी कहाँ रुकती है अब। भाई अब मैं बंद कर रहा हूँ, उसको पुलिस वाले खड़े आ गए। हम चल पड़े हैं अपनी मंजिल की ओर। चलान ना कर जाए बेटा तेरा, बिना हेलमेट के चला रहा है तू। फोन पे फोन साथ दियो, क्या दिया फोन में यार। चाचा विधायक है, चाचा विधायक है, जो टाइप के हेलमेट के लिए देखो भाई हम कहाँ गए। कहाँ गए हम भाई सागर। पता नहीं कौन सी गाड़ी पसंद करी है, चलो देखते क्या होता है। बुलेट की प्राइस नहीं है। मैंने देखा था बाहर बस लगी हुई है, साफ बात कर रहे हैं, साफ सुथ सफाई कर रहे हैं। देखो गाइस, आगे अपने शोरूम में आप हम निकालेंगे कौन सी गाड़ी, ये देखते रहना आप। गाड़ी कोई सी भी हो सकती है, पसंद करो बात है, ठीक है। इनमें से गाड़ी किसके लिए यार ये तो बता दो। गाड़ी है किसकी? गाड़ी ले रहे हैं हम अपनी सिस्टर के लिए, ठीक है। सिस्टर को देनी है ना, शादी में ना, शादी में। उसको पता नहीं है अभी, उसको पता नहीं कि हम उसके लिए गाड़ी लेने आए हैं। तो सीधा घर ले जाके खड़ी कर देंगे बस। हाँ, सरप्राइज। इसके आगे नहीं बोलना, फिर गंदा हो जाएगा। देखो कॉफ़ी पी रहा, कैसे पी रहा है। घर कॉफ़ी नहीं मिलती है तेरे को, ऐसे बेचते करोगे। कोई नहीं, मैं पी लेता हूँ भाई। एक बात तो, कॉफ़ी बड़ी अच्छी है भाई, है ना सागर। पैसे भी तो अच्छे जा रहे हैं। पैसे अच्छे जा रहे हैं, पर एक गलती इन्होंने ऐसे इसमें दी है। अच्छा 7 लाख पैसे नहीं बताने थे यार, कुछ भी मतलब पैसे अच्छे जाते हैं यार, काफ़ी तो बनती है भाई। हाँ सही बात है। आप भी बोलो, आप भी बोलो कॉफ़ी। चेस टू लाइफ, चेस टू लाइफ। भाई वो चेस तो नहीं बोल दिया मैडम, ये मैं बोल के आया था, देख के आया था। इसकी ना शादी हो गई है, पता है तुम्हारे को? इसकी शादी हो गई, इसके लिए 2 बच्चे हैं ना भाई। एक बच्चा है मेरा यार, कुर्ता पजामा पहन गया तो इसका मतलब यार तो कुछ भी बोलेगा। देख दाढ़ी सफेद हो रही है। गैस करो, कौन सी गाड़ी है? कौन सी गाड़ी हो सकती है, गैस करना। गेस्ट करो कौन सी गाड़ी होगी। कौन सी सकते हैं जी, ब्लैक वाली या वाइट वाली? वाइट वाली मेरे वाली जा रही है भाई। और क्या कोई नहीं आपकी रहा है, ब्लैक वाली जा रही है। क्या होता है, कौन सी हो सकती है? ब्लैक वाइट ले रही है ये सही है। हम आगे गाड़ी लेने के लिए कैसा लग रहा भाई? अच्छा लग रहा है यार। नई नई गाड़ी की जो महक है ना, वो मेरे दिमाग से निकल नहीं पाती। अच्छा, क्योंकि 1 या 2 साल या 4 साल बाद में गाड़ी जब लेंगे नहीं। अब नहीं, परफ्यूम इसमें अच्छा था ना। परफ्यूम तो अच्छा है, नई गाड़ी की वो ब्रांडिंग खुशबू ना मेरे दिमाग से निकल नहीं पाती। हर साल आ जाते यार हम तो लेने के लिए। पैसा साउंड चेक कर लेते हैं भाई। साउंड चेक
साउंड चेक करो दोस्तों नई गाड़ी का। ये भैया क्या नाम भैया आपका? प्रशांत भैया में चेक करा रहे हैं। Enjoy the next 30 minutes of बूट स्पेस ठीक है उसमें। बूट स्पेस मतलब देखो दो फायदे मिल जाते हैं हमें। अच्छा बेस में एक कुछ तो लगा। ये फ्लैट फ्लोर है जिसकी वजह से हमें मतलब तीसरा जो इंसान बैठेगा वो उसे डिस्टर्ब नहीं होगा। ठीक है। या तो इधर वाला या फिर उधर वाला support कोई भी डिस्टर्ब अच्छी नहीं है होगा। मैं सीट बेल्ट चेक कर दी, वाइपर वॉशर चेक कर दो सर एक बार लॉक करके। अब दबा के रखिए, दबा के रखिए। ਛੱਡ ਗੁੱਸਾ ਹੁਣ ਜਾਣਦਾ ਕਿਉਂ ਅੱਖਾਂ ਨੇ ਭਰੀਆਂ ਨੇ ਕਿਉਂ ਗਲ ਚੋਂ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਜੋ ਹੱਥੀ ਗਾਨੀ ਨੂੰ ਫਿਰਦੀ ਏ ਜੋ ਹੱਥੀ ਗਾਨੀਆਂ यहाँ से फॉरवर्ड जाता है ना। ਕਿਉਂ ਬੁਲਾਣੇ ਚੁੱਪਿਆ ਤਾਰੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੇ ਦੱਸ ਮੈਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ सागर पीछे के तो चल रहे हैं, आगे से चेक करियो। हाँ ठीक है। वेरिफिकेशन करता हो सागर, वेरिफिकेशन करता हो सागर गाड़ी का। उधर वाला जल्द देखियो, जल रहा है। हाँ ठीक है भाई। ओके रिपोर्ट है, ओके रिपोर्ट। स्टार्ट दोबारा से मेरे आंखों में दिक्कत। अच्छा ठीक है। अंदर लग रहा तू। दो ये हमारे फूफा जी आ गए भाई डिलीवरी के लिए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। वॉक्सवैगन में आ रही है भाई। अभी भैया कैसे जाएंगे? दो दो गाड़ी होगी हमारे पास। 3 बंदे चलने वाले, 3 गाड़ी 2 बहुत ना इंसाफी है। आओ फूफा जी। हो गई तैयार? तैयार तो हो गई है। चलो हाँ हाँ टोली पे नहीं करती। और हवा चेक, हवा भरवा लेंगे सर इसमें। सर थोड़ा पीछे हो जाओ। वीडियो बनी है, वीडियो बोलना थोड़ा। हाँ भाई एक्साइटमेंट बढ़ रही है हमारी और बढ़िया, बहुत बहुत मजा आ रहे हैं। बहुत मजा आ रहा है। अब देखते हैं घर वालों को सब क्या रिएक्शन होता है। घर जाके खड़े कर देंगे। अभी हम वॉक्सवैगन में यो पोलो पोलो भाई, इसका तो अलग मजा है। गाड़ी राहुल भाई हमारा हैवी ड्राइवर। ये जो गाड़ी है ना भाई, रोलेक्स से दिखा दो अपनी। ये रोलेक्स स्नाइपर। ये दो भाई। अब हम जा रहे हैं डी ब्लॉक बंदी। वो दूसरी गाड़ी में पापा लेके आ रहे हैं ड्राइव करके। ठीक है। और नई वाली गाड़ी है, नई वाली गाड़ी अपनी। हाँ मतलब वो पापा लेके आ रहे हैं, ये समझा रहे हैं भाई। ये गाड़ी सबसे अलग ही है यार। ये जो है ना जो मैं चला रहा हूँ, ये तो रेटिंग, ये तो भाई रेसिंग एडिशन वाली गाड़ी है। ये अपनी पर्सनल है ना ब्रो। राहुल भाई इधर तो लिख दे दो। तो राहुल भाई अब हमने गाड़ी ले ली है। ठीक है। तो अब क्या हो सकता है, घर वालों का रिएक्शन क्या करना है? हम नेक्स्ट पार्ट क्या है, जहाँ तक है भाई सरप्राइज हो जाएंगे वो, है ना। ये पता नहीं है घर में भाई, अभी हमारे किसी को नहीं पता है कुछ भी, कुछ नहीं पता है। इसको ले रहे हैं उसको भी नहीं पता, इसको ले रहे हैं उसको भी नहीं पता। ड्यूटी गई है, पता नहीं ब्लॉग में हमारी दिखेगी नहीं दिखेगी। फेक साइन करके आया हूँ मैं उसके बस। नंबर पर सब मेरा लगा हुआ है, सब उसकी आईडी वगैरह मैंने ले ली थी पहले ही, तो बस ठीक है। बहन के नाम पे करवा दी। अब जाके खड़ी करनी है मैं गाड़ी। वो आ रही है पीछे हमारी, उसको भी अब नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाते हैं। पीछे तो BMW आ रही है यार। नहीं मतलब पापा लेके आ रहे हैं ना, होली पापा बोल दिया। अब यहाँ पे पहले मैं लस्सी पार्टी दे रहे हैं भाई हम तो। हेलो भाई लस्सी पी लो। हेलो भाई लस्सी पी लो। ये खड़ी भाई हमारी, इसी को खड़ी करेंगे अब।
फिर देखेंगे ऑफ रोडिंग तो कर ली है मैंने और दोबारा करके देखेंगे राहुल भाई की सेटिस्फैक्शन के लिए। बाकी तो गाड़ी से ऑफ रोडिंग है मन चलाई कुछ नहीं है एक हट्टी है अभी तो पूरी हो गई अब गाड़ी हो गया ना भाई। हम लेके जा रहे हैं अब मंदिर पे। इधर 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 जाना है राइट यस ब्रो राइट जाना है मंदिर पे अपना लक्ष्मी नारायण मंदिर पे सनातन धर्म मंदिर है अपना वहाँ पर वहाँ लेके गाड़ी के साथ पूजा करने के लिए। हैवी ड्राइवर हमारे ऐसा लग रहा है वो सफारी चला रहा है तू टाटा सफारी। हाँ वैसे मेरे वाइट ड्रेस से मैच कर रही है गाड़ी। हाँ अभी गणेश जी की फोटो भी स्थापित करवा देंगे वहीं पर ही पंडित जी से। नहीं वो भी नहीं होगी वो ओम लाभस्ते शाम जयस्ते शाम सुखस्ते शाम पराजय हे शाम ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी। पूजा पाठ हो रही ना। सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्धाय नागाननाय सुखयज्ञवपुषाय गौरीसुताय ओम सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी। भाई हम ले चुके हैं भाई पूजा करवा के गाड़ी आगे नहीं अब दो यो तेरा सारा गैंगलैंड बनया तू आग दी गल बन के ना मारदा तेरा सारा गैंगलैंड बनया तू आग दी के ना मारदा तब पटते ना पूछते ऐसे मुर्गा छाप दिया लड़िया मार बोलिए मतलब मार बोलिए सारे पुलिस डर दी तेरी ओर आज हम तुम सनम मिलके ये वादा करें आज हम तुम सनम मिलके ये वादा करें आज हम तुम सनम मिलके ये वादा करें मैं तेरे दिल में रहूं मैं तेरे दिल में रहूं तू मेरे दिल में रहे आज हम तुमको सनम मिलके वादा करें आज हम तुमको मुंडे पट तेरी सारे मेरे टाउन दे ब्राउन रंग दे मुंडे पट तेरी सारे मेरे टाउन दे कोई कमल उत्ते जावे ना रोटी पानी खावे ना गोरी गोरी कुड़ियां कोई नू लावे ना कमल उत्ते जावे ना रोटी पानी खावे ना गोरी गोरी कुड़ियां कोई नू लावे ना ब्राउन रंग दे मुंडे पट तेरी सारे मेरे टाउन दे मेरे टाउन दे मेरे टाउन दे मेरे टाउन दे Excuse me, miss. Kiss se tu maghi che vuoi che e non rapone un solo di tarati che mi tali tiri cuci parata tera la per challe io sono io sati da che le canne si tu che non tere chache stand used to be see your round let me tell you Sony set भाई बोला कुछ हम आ गए भाई निकल के और एक हमारी फ्रेंड भी आएगी हमारी फ्रेंड है हेलो फ्रेंड हेलो फ्रेंड शिवानी फ्रेंड ले लिया उसकी छुट्टी हुई छुट्टी हो गई आपकी लेने आएंगे दिख नहीं रहा आप आगे आ जाओ थोड़े ये थोड़ी देर पहले
कितने अच्छे लग रहे हैं। चलो भैया लक्ष्मी जी का वास अच्छे लग रहे हैं। बुरी की पहुंच दो इसे पहुंच दो ना कोई नहीं, तुरंत ऐसे करा लो, गाड़ी नहीं पैर से। अरे पहुंच दो ना थोड़ा सा। क्या चीज? यही गाड़ी का वो नहीं दीदी एक बार लग जाए। कोई नहीं, कोई नहीं। नहीं उतरेगा आस्था का रंग सरवर पे मत मारे किसी के, सरवर पे किसी के सरवर पे मत मार दियो भाई। सबसे बड़ा लाली गांव में ऐसे बोलते लाली है, लल्ली नहीं लाली, लोड़िया। अच्छा नींबू ना चार उठा के नीचे रख दियो, मैं गाड़ी आगे करूँ जब लास्ट में। बाइक भूल गए शोरूम पे ही, बाइक लेने के बाद भाई यहीं फोड़ दे, टायर पे चढ़ा दे। चलो भाई अब फोड़ो, अब फोड़ो। नीचे मारना है। अरे यार पूजा हो रही है ना तू। आराम से फोड़ियो, आराम से हाथ में रखी, फेंक मत दियो। दोबारा से स्टार्ट कर मेरी। अरे हो गई, हो गई, ले दोबारा से कर दी। तुम एक बार गाड़ी ले गए थे ना यही वाली गाँव में ले गए थे, वहाँ पे और के कुछ और जा रही मम्मी इधर। अरे भाई कैमरामैन इधर है। आओगी तो सोएगी।